सर्दियां शुरू होने वाली हैं, मौसम एकदम चेंज हो रहा है और मौसम के साथ साथ ही खांसी, ज़ुकाम और बुखार का सीज़न भी स्टार्ट हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से नेचुरल इलाज हैं, ऐसा कौन सा नेचुरल ट्रीटमेंट है कि जिसके ज़रिए हम ये जो पूरा सर्दियों का सीज़न है ये बग़ैर फ्लू और फीवर के गुजार सकें और हमें डॉक्टर्स के पास बार बार दवाइयाँ लेने के लिए ना जाना पड़े। हर साल सर्दी के सीज़न में हम बहुत से पैसे खर्च कर देते हैं, कभी दवाइयों पे, कभी डॉक्टर्स पे, कभी बच्चे बीमार हो रहे हैं, कभी बड़े बीमार हो रहे हैं, लेकिन असल जो सेहत का राज छुपा होता है वो है हमारे किचन में। तो अब बात करते हैं कि ज़ुकाम को हम नेचुरली कैसे ठीक कर सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में सबसे ज़्यादा जो मसला हो रहा होता है वो है फ्लू का। हर बंदे को, बच्चों की नाक बह रही है, हर एक का नाक बंद हो रहा है, सांस नहीं आ रहा। तो इसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो जो सबसे बेहतरीन चीज़ है वो है कि आप अदरक और शहद दोनों को मिला कर लें। अदरक का पानी ले लें, 1 चम्मच अदरक के पानी में आप आधी चम्मच शहद ऐड करें और रात सोने से पहले आप वो ले लें। वो बहुत बेस्ट है क्योंकि अदरक में है एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़। वो क्या करता है कि बैक्टीरियाज को, वायरसेस को ख़त्म करके हमें बीमारियों से बचाता है। दूसरी चीज़ है स्टीम लेना। स्टीम एक ऐसी चीज़ है, गर्म पानी की जिसे हम भाप कहते हैं, कि ये क्या करती है, आपके नाक को खोल देती है। जो सांस लेने का पूरा निज़ाम है हमारा, कि जिसके थ्रू हम सांस लेते हैं, फिर वो गले में जाता है, फिर फेफड़ों तक पहुंचता है, तो ये नाक से लेके फेफड़ों तक पूरे जो निज़ाम तनफ़ुस है उसको साफ़ कर देता है। तीसरी चीज़ जो हम कर सकते हैं वो है नमक वाले पानी से गरारे करना, क्योंकि जो गागल्स हैं इनसे हम बहुत इजीली जो है जो गले के अंदर खराश होती है उसको सॉल्व कर सकते हैं। देन एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो सदियों से हमारी माएँ, दादियाँ यूज़ करती आई हैं, वो है गर्म दूध के अंदर हल्दी और 1 चुटकी काली मिर्च। ये एक ऐसा नुस्खा है जो सर्दी से भी बचाता है, सर्दी से होने वाले बुखार से भी बचाता है और आने वाले जो जरासीम हैं, बीमारियां हैं, उनसे भी बचाता है। इसके साथ साथ विटामिन सी लेने की बहुत शदीद ज़रूरत है हमें। विटामिन सी क्या करता है, ये इम्यूनिटी बूस्ट करता है। हमारा जो निज़ाम है बॉडी के अंदर जो अल्लाह ने बनाया हुआ है, जिसके ज़रिए हम बैक्टीरियाज, वायरसेस और जितने भी जरासीम हैं उनके ख़िलाफ़ हमारा जिस्म खुद ब खुद लड़ सकता है, उसे हम इम्यून सिस्टम कहते हैं। और विटामिन सी इस इम्यूनिटी को, इस इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। तो इसके लिए आप क्या क्या ले सकते हैं? लेमन लें, ऑरेंजेस लें, सर्दी के मौसम में माल्टे इजीली मिल जाते हैं, आंवले खाएं, टमाटर का ज़्यादा इस्तेमाल करें। इन सब चीज़ों में विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है। इसके अलावा पानी ज़्यादा पिएं, क्योंकि जब बुखार होता है, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है तो उससे प्यास वैसे भी ज़्यादा लगती है और जिस्म में डिहाइड्रेशन भी होती है। तो इस डिहाइड्रेशन से बचने के लिए आप लेमन वाटर ले सकते हैं, आप शहद वाला पानी पी सकते हैं, आप किसी भी फॉर्म में लिक्विड पानी ज़रूर लें, वो सूप्स भी हो सकते हैं। और सबसे बढ़कर इलाज से भी बेहतर है कि बचा जाए, बचाव किया जाए। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि ठंडी हवा से बचें, प्रॉपर खुद को कवर करें, गले को कवर करके रखें, सीने को कवर करके रखें, अपनी नींद पूरी करें, कोशिश करें स्ट्रेस कम लें, हर रोज़ कम से कम आधा घंटा धूप में ज़रूर गुजारें, क्योंकि धूप से एक तो विटामिन डी मिलता है एंड देन इसके साथ साथ जो हमारी बॉडी का टेम्परेचर है, जो उसके फंक्शंस हैं वो बेटर होते हैं। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ कि हाथों को बार बार साबुन से धोएं ताकि कोई भी वायरस या बैक्टीरिया हमारे हाथों के थ्रू स्प्रेड ना हो। तो अगर ये टोटके आपको फ़ायदेमंद लगें तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप जब भी बीमार हों इनको एक दफ़ा ज़रूर इस्तेमाल करें, यकीन माने आपको इससे बेहतरीन फ़ायदा होगा। वीडियो को लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।